अग्निशामक यंत्र प्रत्येक प्रयोगशालाओं में अग्नि को बुझाने के यंत्र अर्थात अग्निशामक यंत्र आवश्यक रूप से उपलब्ध होने चाहिए, क्योंकि विद्युत शॉर्ट सर्किट या अन्य किसी कारण से प्रयोगशाला में लगे आग की रोकथाम अत्यंत ही आवश्यक है। अग्निशामक यंत्र एक ऐसा उपकरण होता है जिसके द्वारा जलती हुई वस्तु पर द्रव, गैस या चूर्ण जैसी अग्निशामकों का छिड़काव करके जल रही वस्तु की ऑक्सीजन सप्लाई रोक करके आग को बुझाया जा सकता है अर्थात अग्निशमन किया जा सकता है। इस अग्निशामक यंत्र के द्वारा छिड़का जाने वाला अग्निशामक ना तो ज्वलनशील होता है और ना ही ज्वलन में सहायक होता है। विशेष प्रयोगशालाओं में अग्निशामक यंत्र ऐसे स्थान पर स्थापित किए जाने चाहिए जहां से वे आसानी से प्राप्त किए जा सकें। आगे कुछ प्रकार के अग्निशामक यंत्रों के चित्र दर्शाए गए हैं जिन्हें आप अच्छे से देखिए। अगली वीडियो में आगे के प्रकारों एवं उन पर अप्लाई किए जाने वाले अग्निशामक यंत्रों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।